क्या आपकी बिल्ली वाकई आपको याद करती है जब आप घर पर नहीं होते? बिल्लियां आमतौर पर आजाद मिजाज की होती हैं, लेकिन अगर आपने उसके साथ वक्त बिताया है और उसे प्यार दिया है तो वो आपकी गैर मौजूदगी को जरूर महसूस करती है। कुछ बिल्लियां आपके जाने के बाद ज्यादातर वक्त सोकर गुजार देती हैं, लेकिन जैसे ही आप वापस आते हैं वो अचानक भाग कर दरवाजे तक पहुंच जाती है। कुछ बिल्लियां तो और भी ज्यादा इमोशनल होती हैं। वो खिड़की के पास बैठकर बाहर देखती रहती है या फिर दरवाजे के पास बैठकर आपका इंतजार करती है। कुछ बिल्लियां ऐसी भी होती हैं जो अपने मालिक के बहुत करीब होती हैं। जब वो अकेली रह जाती हैं तो उनमें सेपरेशन एंजाइटी पैदा हो जाती है। वो चीजें तोड़ने लगती हैं या खाना कम कर देती हैं। ये सब उनके तरीके हैं आपकी कमी को जताने के। अगर आपकी बिल्ली भी दरवाजे पर आकर आपका इंतजार करती है या आपके जाने पर चुप हो जाती है तो याद रखिए, वो आपको सिर्फ पहचानती नहीं बल्कि आपसे मोहब्बत भी करती है। क्या आपकी बिल्ली भी आपका ऐसे इंतजार करती है? मुझे कमेंट में जरूर बताइए। और ऐसी और इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए हमारे साथ